अभी मजा आएगा ना भिड़ो। यार क्या कमाल के आदमी हो तुम, बाहर तो मुंह मारते हो, घर पे भी आके मुंह मारते हो। तू मेरी तारीफ कर रही है बेइज्जती? हट पगले, तुम्हारी बेइज्जती करके मेरा क्या फायदा होगा। सब समझ रहा हूँ। कोटा पूरा नहीं हो रहा है ना, इसलिए चर्बी चढ़ रही है। हाँ तो चर्बी निकालो ना, मैं भी तो यही चाहती हूँ। मैं कैसे निकालूं? मैं कसाई थोड़ी हूँ। हाँ तो मैं उस चर्बी की बात नहीं कर रही हूँ।